क्या आपने कभी आंखें खोलकर छींकने की कोशिश की है? आप चाहें जितनी कोशिश कर लो, लेकिन ये वैज्ञानिक रूप से असंभव है। जैसे ही छींक आती है, आपका दिमाग अपने आप आंखों की मांसपेशियों को बंद कर देता है। जब छींक आती है तो नाक और मुंह से हवा लगभग 160 किमी घंटा तक की रफ्तार से बाहर निकल सकती है। अगर उस वक्त आंखें खुली रहें तो ये प्रेशर ब्लड वेसल्स पर असर डाल सकता है और आंख की झिल्ली यानी टिश्यू को नुकसान पहुंचने का रिस्क रहता है। इसीलिए हमारा ब्रेन ऑटोमेटिकली आंखें बंद कर देता है। ये एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। आसान भाषा में बताए तो आंखें बंद होना एक सेफ्टी फीचर है, ताकि छींक का प्रेशर आंखों को चोट न पहुंचाए। आप चाहें या न चाहें, आपकी आंखें हमेशा अपने आप बंद हो जाएंगी।